अल्लाह की बनाई इन परिंदों की आवाज से बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले शूबिल, ये परिंदा जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कि कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट लॉफिंग कुकाबुरा, इसकी आवाज तो ऐसी है कि जैसे कोई चुड़ैल हंस रही हो। और लास्ट में लून, इसकी आवाज अगर कोई अकेले जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या हाल होगा। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।